अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आप देख सकते हैं ये खजूर है, ये अभी कच्चे है। तो ये सऊदी अरब में अभी खजूर का सीज़न चालू हो गया है और खजूर को अरबी में तमर बोलते हैं। तो देख सकते हैं आप, ये पूरा यहाँ से वहाँ तक पूरा खजूर का ही झाड़ है और ये पूरे खजूर अभी लगे हैं और ये कच्चे हैं। और ये कहाँ है? ये रोड पे लगे हुए। ये पूरा जो आप देख रहे हैं ये पूरा हॉस्पिटल है यहाँ का, सऊदी अरब का दल्ला हॉस्पिटल बोलते हैं इसको। तो और ये देखो आप, पूरे खजूर लगे हुए। तो दोस्तों, सऊदी अरब की अच्छी और ऐसी नई वीडियो देखने के लिए मेरे पेज को फॉलो करो। अल्लाह हाफिज़।